भाई इसको तो मैं नीचे लेकर आ गया क्योंकि माशाल्लाह से आज मौसम बहुत अच्छा हो रहा है, बारिश हो रही है, देखें सब गीला गीला हो रहा है। अभी अभी हल्की हल्की सी धूप निकली है, वरना अभी अच्छी खासी जैसे बूंदाबांदी हो रही थी। तो इसको मैं इसलिए नीचे लेकर आ गया, कहीं इनको बारिश ना लग जाए, ठंड ना लग जाए। हाँ माशाल्लाह से फुल। अच्छा आज इन्होंने क्या फ़िल्म करी, अभी मैंने देखा जब इनको मैं नीचे लेकर आ रहा तो इन्होंने अपनी पट्टी ही खोली हुई है, पट्टी खोल ली इन्होंने। खैर कोई मसला नहीं है, मैंने कहा तो चलो ज़ख़म को थोड़ी हवा लग जाएगी, सेट हो जाएगा इंशाल्लाह। इसको मैंने इसलिए यहाँ रख दिया है, खाना पीना मैंने इसको दे दिया था। हमारा मफ़िन ये बैठा हुआ है इसके पास, इनकी भी दोस्ती हो गई। इसको नज़ला बहुत हो रहा है, खांसी भी हो रही थी, सारी चीज़ें हो रही थी। तो इसको ना मैंने वो दिया, एक सिरप लेकर आया था, मैं आपको दिखा दूँगा। वो जब मैंने इसको पिलाया ना माशाल्लाह से बहुत फ़र्क पड़ा, बहुत फ़र्क पड़ा। ये वाला सिरप है जो मैं अपनी जो है जिसको रेस्क्यू किया उस किटन को दे रहा हूँ। ये देखें अपना फ्लू, फीवर, कोल्ड, कफ, यानी ये नज़ला, खांसी, बुखार वगैरह सबके लिए। तो अभी जो ये इससे बहुत मुझे फ़ायदा हुआ है क्योंकि खांसी वगैरह उसके बुखार ख़त्म हो गया, फ्लू मतलब खांसी वगैरह सब ख़त्म हो गई उसको, बस उसको नज़ला है। तो अभी तो मैं उसको ये पिला रहा हूँ। बाकी ये है कि अभी ना मैं उसको ये तो मैंने पिला दिया, कल पिलाया था माशाल्लाह से खांसी वगैरह सब ख़त्म हो गई। अब मैं अभी तो ये दे रहा हूँ, लेकिन रात के टाइम तक उसको मैं दूसरी खुराक दूँगा। तो जब मैं उसको एरिनेक दूँगा, क्योंकि एरिनेक होता है नज़ले के लिए, और एरिनेक बहुत अच्छा सिरप है, बहुत अच्छा फ़ायदा पहुँचाता है नज़ले में। मैंने देखा था ना, सर्च किया था कितना लेना चाहिए, तो 1 ml आप इसको पिला दें किटिन को, लेकिन कितने 2 महीने के बच्चे तक। अभी जो हमने जो रेसिपी है ना वो तकरीबन भी 3 महीने का बच्चा होगा, तो इसलिए मैं उसको 1.5 से 2 ml दे रहा था। 2 ml पिलाया था, तो 2 ml पिला सकते हैं आप 3 साढ़े 3 महीने के बच्चे को। इतनी टाइट हवा चल रही थी कल परसों से, और ये देखें ये हमारा जो है शेड का फ्रेम ये निकल गया यहाँ से, नीचे से। अभी नीचे से भी निकला हुआ है, ओए होए। ये इसलिए रुका हुआ है अभी तक क्योंकि ये यहाँ से बना हुआ है, चारों तरफ से हमारा फ्रेम बना हुआ है ना, इसीलिए ये अभी तक टिका हुआ है, वरना ये कब का जो है निकल चुका होता, गिर चुका होता। इसको ज़रा सेट करना पड़ेगा भाई दोबारा से। ये तो पीछे भी नहीं जा रहा। चलें भाई इसको तो ऐसे ही छोड़ देते हैं। ये पता नहीं किस चीज़ से रुका हुआ है यार, बस ऐसी फ्रेम की वजह से रुका हुआ होगा। खैर बत्तखों को नहाने के लिए मैं खोल देता हूँ। मौसम तो माशाल्लाह से बहुत बहुत अच्छा हो रहा है, ठंडा ठंडक मज़ा आ गया। सब रिलैक्स कर रहे हैं भाई, सब रिलैक्स कर रहे हैं। चलें मैं बत्तखों को खोल देता हूँ, बदमाश कहीं कर दी। चलें जी, अपनी हम इसको किटिन की जो हमारी ये जो बिल्ली है प्यारी सी मुन्नी, इसकी ट्रीटमेंट करते हैं। ये तो मैं लेकर आया हूँ सिरप, अभी जो इसके नज़ला खांसी वगैरह ना उसके लिए। इसको अभी हम पिलाएंगे एंड में। पहले ज़रा इसकी जो हमारी चोट है इसको तो चेक कर लें कि इसका क्या बना भाई। हाय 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 हाय, रुई उड़ गई, रुई उड़ गई। रुई लेकर आओ, इधर आओ मुनिया, आओ। इसको रख देते हैं अंदर। आओ बेटा, इधर आओ, आप चेक करें आपकी क्या सूरत हाल है। देखें, अरे माशाल्लाह, रुक तो जाओ बेटा, माशाल्लाह से चेक करें आप, चेक करें। देख रहे हैं रेडनेस ख़त्म हो चुकी है क्योंकि इसके गोश्त आ गया है, आहिस्ता आहिस्ता से खाल आना शुरू हो गई है अपने, इसलिए सारी देख रहे हैं रेडनेस ख़त्म हो गई। पहले आप पिछली वीडियो में देखेंगे तो हल्की फुल्की रेडनेस थी, लेकिन अब माशाल्लाह से ये फुल कवर हो गया। जब ये आया था ये उंगली पूरी खोखली थी, कीड़े कितने निकाले थे, और ये उंगली में भी मसला था, यहाँ से भी मसला था। ये देख रहे हैं ये यहाँ से खोखला हुआ है, ये सब मसला था। ये जो थी उंगलियाँ ये चिरी भी हो रही थी, ऐसी चिर जाती थी पूरी, क्योंकि सब खोखली हुई थी। और अब अल्हम्दुलिल्लाह ये देखें आपस में चिपक गई हैं, ये भी चिपक गई, ये भी हो गई, ये भी हो गया, वरना ये ऐसे ही पूरा हो जाता है। अब पीछे माशाल्लाह से पूरा ज़ख़म भर चुका है और गोश्त भी आ रहा है मुनिया के। खुश हो आप, माशाल्लाह माशाल्लाह। और ये जो इसको मैं सिरप पिला रहा हूँ, ये सिरप भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। देखें इसके नाक पे, देखें पहले कितनी ज़्यादा गंदी हुई है। आप अगर प्रीवियस वीडियोस में देखें, ये दोनों नाकों से बह रहा था, आँखों से पानी बह रहा था, पूरी गंदी हो रही थी, और इसको खांसी भी बहुत ज़्यादा हो रही थी। लेकिन अब अल्हम्दुलिल्लाह खांसी, नज़ला नहीं, नज़ला तो अभी हल्के फुल्का है, लेकिन खांसी, गले में दर्द, बुखार वगैरह इसको सब ख़त्म हो गया। अच्छा, गले में दर्द का मुझे कैसे पता चला, आप लोग सोच रहे होंगे। गले में दर्द जब होता है ना तो जानवर खाना पीना छोड़ देता है, और खांस भी रहा होता है, खाना पीना छोड़ देता है, क्योंकि उसके कुछ भी गले से उतरता नहीं है। तो इसका भी यही सीन हो गया था, कुछ नहीं खा रही थी सही से,
और खांसे जा रही थी, इसके बड़ा गले में दर्द था। जब ये सिरप पिलाया ना मैंने, एक टाइम ही दिया माशाल्लाह से इसका गले का दर्द ठीक हो गया, क्योंकि अगले ही टाइम इसने खाना माशाल्लाह से सही से होके खाया, वरना भी खा भी नहीं रही थी सही से, और खांसी भी इसकी जो है दूसरी खुराक में ही ठीक हो गई थी, और बुखार भी माशाल्लाह से बिल्कुल उतर गया। बस नज़ले का है, नज़ला इसके पहले इतना ज़्यादा था कि यहाँ जमा रहता था और बहता रहता था, बहुत ख़तरनाक नज़ला था, लेकिन काफ़ी बेहतरी आई है नज़ले के अंदर। अब ये है कि अभी तो मैं इसको ये दोबारा दे रहा हूँ आज, क्योंकि ये दूसरा दिन है, 2 दिन की डोज पूरी हो जाएगी। कल से मैं इंशाल्लाह इसको कल की जो खुराक दूंगा ना, शायद रात में ही दूंगा, हाँ तो नहीं कल देनी है अब तो, बहरहाल तो वो दूंगा मैं एरिनेक। एरिनेक जो सिरप होता है ना नज़ले का, बेहतरीन सिरप है माशाल्लाह से, उससे बहुत फ़ायदा होता है, ताकि इसका नज़ला उससे बिल्कुल ठीक हो जाएगा। चलें, अब मैंने बहुत बोल दिया, अब इसका तरह थोड़ा सा साफ़ करते हैं और फिर इसके ट्यूब लगाते हैं। पानी देना यार थोड़ा सा, मफिन देखो उसकी तो करने दे थोड़ा सा, अबे बैठ ना। आज जो है इसकी पट्टी इसने सुबह ही उतार दी थी, तो इसलिए मैंने पट्टी दोबारा बांधी नहीं, ताकि मैंने कहा यार अच्छा है थोड़ा खुश्क हो जाएगा इसका ज़ख़म ना, और अच्छे से। बड़े ही हल्के हाथ से मैं जो है इसके ये साफ़ करता हूँ, बहुत हल्के हाथ से, क्योंकि ज़ाहिर सी बात है वरना इसकी तकलीफ़ होगी। ये देखें, अब देखें साफ़ सुथरा हो गया, कैसा लग रहा है। रेडनेस कल कितनी ज़्यादा थी, अगर आप प्रीवियस वीडियो देखेंगे तो आपको पता चलेगा कितनी ज़्यादा रेडनेस थी। अब माशाल्लाह से गोश्त गोश्त जैसा नज़र आ रहा है, रेडनेस हल्की हो गई है, क्योंकि माशाल्लाह से ये कवर हो रहा है। और अब साफ़ सुथरा होकर देखें कैसा बिल्कुल सही लग रहा है। बस अल्लाह पाक ने माशाल्लाह से इसको ठीक कर दिया, अल्लाह की शान है ये तो। साइम अब इसके ना ट्यूब लगाओ, तुम ज़रा डालो। ये ट्यूब लग गई है, अब इस पे हम करते हैं पट्टी। चलें जी, अब इसके मैं पट्टी करता हूँ। ये देख रहे हैं माशाल्लाह से कितने सुकून से बैठी हुई है, वरना कोई बिल्ली ऐसा अपना ट्रीटमेंट करवाएगी। इसको हम पे भरोसा है, ये जानती है हम इसका ख्याल कर रहे हैं, इसकी हम बीमारी दूर कर रहे हैं, इसका इलाज कर रहे हैं, इसलिए ये इतना ज़्यादा हम पे भरोसा करके ऐसे सुकून से लेटी हुई है कि ख़ुद को इसने पूरा हमें हवाले किया हुआ है कि जो करना है करो, मुझे तुम पे पूरा भरोसा है। चलें अब इसको ना मैं दवाई पिलाता हूँ, आपको दवाई पिला के भी दिखाऊँ कि बिल्लियों को कैसे दवाई पिलाई जाती है। ये देख, ये हमने सिरिंज ली, ये सिरिंज में दवाई भरी हुई है, यहाँ से पकड़ा, इसका सर हमें करना है ऐसे पीछे को, सर लाजमी पीछे करना है, ऐसे ऊपर को करके, ऊपर को करने के बाद ऐसे करके मैं इधर से आगे वीडियो बनाऊँ ताकि सही से नज़र आए। ऐसे पीछे को करा, ऐसे डाली सिरिंज, और अरे यार अभी मोशन क्यों करवा रही है ऐसे पीछे को करा, ऐसे डाली सिरिंज और दबाया, अच्छी खासी चली गई। थोड़ी थोड़ी करके मैं पिलाता हूँ इसको। और जब यहाँ साइड से डालेंगे ना, तो हमें जो इसको दबाना है, हमें ऐसे दबाना है कि साइड में जो, जैसे इधर से डाली तो इधर ये कल्ला होता है साइड की जगह, इस पे जो है इस गाल की तरफ जाके लगे दवाई, हलक में नहीं लगे। हलक में लगने से सांस की नाली में जाने का ख़तरा होता है। साइड में मारे ये खुद ही अंदर ले लेगी। मुंह ऊपर जब आपने घेरा हुआ होगा ना इसका, तो खुद ही अंदर चली जाएगी। और थोड़ी देर तक मुंह ऊपर करके रखें ताकि ये सारी अंदर जैसे ले लें, ज़बरदस्ती ही सही अंदर पी ले। ये देखें, ऐसे करके रखें ताकि ये पी ले, वरना ये निकाल देती। थोड़ी सी रह गई है बस, नखरे कर रही है। अब इसको पता चल गया ना, 2-3 दिन से पिला रहा हूँ, इसको पता है दवाई देगा ये।
बड़ी तेज हो रही है ये, आज बड़ी तेज तेज हो हो रही रही है। हो। थोड़ी सी देखा है, थोड़ी सी गिरी, हाय, चले थोड़ी सी गिरी है, ये गई सारी गई। चुन्नी बची है। बहुत दो चार एक दो बूंदें गिरी हैं, खैर हो गई। तो खैर दवाई वगैरह पिला दी, ट्रीटमेंट हो गई। तो ये थी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक लाजमी कीजिएगा और मेरे चैनल द जंगल घर को भी सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा। इंशाल्लाह ताला कल मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। बूम।